और ये देखिए बारिश फिर से शुरू हो गई। तो फ्रेंड्स कल रात हमारे यहाँ बहुत जोरदार बारिश हुई है और आप ये नज़ारा तो देख ही सकते हैं, सारे गमलों में पानी भर चुका है। बट बारिश के पानी में नाइट्रोजन होता है जो प्लांट्स की ग्रोथ के लिए काफी अच्छा होता है, इसीलिए लगभग सारे प्लांट्स मॉनसून सीजन में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। लेकिन बारिश के बाद आपको कुछ प्लांट्स में कुछ साइड इफेक्ट्स दिख सकते हैं, जैसे फंगस का लगना, चींटियों का आना, ये सब कॉमन प्रॉब्लम है। और गमलों में वाटर स्टैग्नेशन की वजह से पत्तियां पीली होने लग जाती है। लेकिन सबसे ज्यादा मैं दुखी तब होती हूँ जब मेरे इतने सुंदर एडेनियम के फूल बारिश की वजह से टूट के झड़ जाते हैं।